पहले आप ये वाला साउंड इफेक्ट सुनो। अब ये वाला साउंड इफेक्ट। तो इस प्रकार के साउंड इफेक्ट डाउनलोड कैसे करें, कहाँ से डाउनलोड करें जिससे कोई दिक्कत ना आए और चैनल भी आसानी से मोनेटाइज हो जाए। तो बहुत लोग पूछते रहते हैं कहाँ से डाउनलोड करें और कैसे डाउनलोड करें जिससे कॉपीराइट भी ना आए और चैनल भी मोनेटाइज करना है। तो इस वीडियो में यही सीखेंगे कि कहाँ से डाउनलोड करें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप अपना क्रोम खोल लेंगे। गूगल आपके फ़ोन में होगा। तो सबसे पहले क्रोम खोल लेंगे अपने गूगल को। इसमें सर्च करेंगे माई इंस्टेंट। ये देखिए सबसे ऊपर आ गया, इसी को ओपन करेंगे। इसको ओपन करेंगे, जो पहला वाला वेबसाइट आ गया है इसको ओपन कर लेंगे, माई इंस्टेंट वाला। इसको ओपन करेंगे, ये वेबसाइट ओपन होगा। देख सकते हो ओपन हो रहा है। तो देख सकते हो ये साइड अभी कुछ ठीक है। अब इसमें ये वाला जो फाइल लिखा है इसी बटन पर ला तो देख सकते हैं इस प्रकार के साउंड इफेक्ट आ रहे हैं। तो किसी को अगर डाउनलोड करना है तो इस पर ओपन करेंगे इसको। तो यहाँ फा वाले पे दबेंगे, ये खुल जाएगा। अभी ओपन हो गया है। इसको यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे। ये इसने सबसे नीचे लिखा है माई MP3। तो डाउनलोड MP3 पे करेंगे, डाउनलोड हो गया देख सकते हो।